बाहर जा रही हूँ, अगर तुम्हें कुछ चाहिए तो मुझे बता दो, ठीक है? मैं चलती हूँ। हाँ ठीक है मम्मी। हाँ। एक्सक्यूज। गॉड ब्लेस यू बेटा, बाय। थोड़ा फोन से नजर हटा ले, बाहर जा रही हूँ, अगर कुछ चाहिए तो बता दे। हाँ, जा रही हूँ। हाँ ठीक है मम्मी, ठीक है जाओ। रोक, वहीं के वहीं रोक। बाहर जा रही है, उसको छींकने को चाहिए, रोक। कैसे रोक सकती हूँ? नाक को पकड़ और रोक, छींक को, नहीं तो अभी मैं पकड़ के रोक के दिखाऊंगी तुझे। बाहर जा रहा है, कोई छींक रही है, इसको बिल्कुल नहीं है। कोई कहीं जाते नहीं छींकते ऐसे, नहीं। हाँ हाँ रुक गई।